सुबह मैंने बताया कि मैं कफ प्रधान हूँ, कफ ज़्यादा है मेरे शरीर में, तो क्या करें कि गला ठीक रहे और काम भागवत जी का होता रहे। छोटी इलायची और लौंग को भून के पाउडर बना लो। छोटी इलायची और लौंग को भून लो। हाँ। और उसका पाउडर बना लो। ठीक है। रोज सुबह शाम वो पाउडर चाट लिया करो। ऐसी शहद लगा के ऐसे ही चाट लो, नहीं तो अगर नहीं तो शहद के साथ चाट लो। नहीं, ये तो आप ठीक कह रहे हैं, मैं इसको ट्राई करूंगा। ये लता मंगेशकर करती थी, आशा भोसले करती थी, सब बड़े बड़े गायक करते हैं। क्या? इस जन्म में कभी आपका गला खराब नहीं होगा।